नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल में। आज मैं आपको डकार को दूर करने के बारे में बताऊंगा। अक्सर हम अधिक खाना खा लेते हैं जिससे कि हमें अनपच की समस्या हो जाती है और जिस कारण से हमें जो कि खट्टी डकारें आती हैं। तो आज मैं आपको इस वीडियो में खट्टी डकारों को दूर करने के बारे में बताऊँगा। तो पहला है, इमली और पुदीना को पीसकर उसमें शहद या सेंधा नमक मिलाकर उसका सेवन करने से खट्टी डकारें आनी बंद हो जाती हैं, वह उल्टी भी नहीं आती। दूसरा है, अत्यधिक डकारें आने पर बाजरे के दाने के समान हींग, केले या गुड़ में रखकर खाने से डकारें आनी बंद हो जाती हैं। यह प्रयोग जो है कि हिचकी आने पर भी लाभदायक होता है। तीसरा है, एक नींबू आधा गिलास पानी में निचोड़कर तथा उसमें शक्कर मिलाकर डेली पिए, या एक गिलास ताज़े पानी में नींबू और सेंधा नमक तथा अदरक का रस मिलाकर पीने से खट्टी डकारें आनी बंद हो जाती हैं तथा भूख भी लगने लगती है। तो दोस्तों, ये थी कुछ जानकारी डकार को दूर करने के लिए, जो हमें खट्टी डकारें आती हैं उनको दूर करने के लिए। आपको ये मेरी जानकारी कैसे लगी और अच्छी लगी हो तो मेरे वीडियो को लाइक कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में।